हेलो दोस्तों, जय एम बिलगेट चैनल में आपका स्वागत है। एक सोलो बजट पंप आया है रिपेयर होने के लिए, जो कि अल्ट्रा टेच नहीं सॉरी दोस्तों वाटर टेच कंपनी का मोटर है, जो कि इसमें पानी नहीं उठा रहा है। इसका सील यहाँ से लीकेज कर रहा है, यहाँ से देखिए, यहाँ से पानी निकल रहा है। तो इसको सेंट्रीफ्यूगल सील आता है इसमें, तो सील चेंज करेंगे। और इसके बाद साउंड प्रॉब्लम है, ज़्यादा साउंड कर रहा है, तो इसमें बेरिंग बदलेंगे। ये देखते हैं किस तरह से बेरिंग चेंज किया जाता है और सील चेंज करेंगे किस तरह से। ये पंप का 4 बोल्ट आता है चारों साइड में। पहले इसको खोल लेंगे, इसके बाद खोल के दिखाते हैं आपको। सभी चारों बोल्ट को खोल लेना है। तो सभी बोल्ट को पंप का खोल लिया है, तो इस तरह से खोल लेने के बाद में यहाँ से स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको यहाँ से खोल लेना है। इस तरह से आराम आराम से दोनों साइड से इस तरह से ये निकल गया पंप कुछ इस तरह से। यहाँ पे दोस्तों देखिए, थोड़ा पंप टच किया है, टच करके घर्षण हुआ है यहाँ पे। थोड़ा इसमें कार्बन में पकड़ा हुआ है, उसको साफ़ कर लेंगे। अब इसको नीचे रख देते हैं। इसके बाद में ये इम्पेलर को निकाल लेना है बाहर खोल के। पहले इसको कवर को खोल लेना है। कवर को खोलने के बाद में यहाँ से इम्पेलर को निकालने में आसानी हो जाएगा। पहले कवर खोल लेते हैं। 4 स्क्रू यहाँ पे लगा है, 2 तो मैंने खोल लिया है और नीचे का बाकी है। तो इस तरह से कवर को निकाल लेना है, बैक कवर को। फिर ये फैन को निकालेंगे, क्योंकि हमारा बेरिंग भी चेंज करना है। तो इसको फैन को पहले निकाल लेंगे। दोस्तों यहाँ से फैन निकल गया है। फैन निकलने के बाद में एक वाइस ग्रिप की मदद से यहाँ धुरा को पकड़ लेना है इस साइड से। पकड़ने के बाद में अब यहाँ से घूमेगा नहीं, इम्पेलर को खोल लेंगे। कुछ इस तरह से खुल गया मेरा इम्पेलर। यहाँ से खोल के बाहर कर लेना है। दोस्तों ये इम्पेलर बाहर आ गया। यहाँ से जंग लगा, थोड़ा साफ़ कर लेंगे। इसके बाद में सील को निकालेंगे यहाँ से। यहाँ से सील को पेचकस की मदद से बाहर कर लेना है। ये सील हमारा ख़राब है, इसलिए हम इसको निकाल रहे हैं। टूटेगा भी तो कोई दिक्कत नहीं है। सड़ा हुआ एकदम सील कुछ इस तरह से बाहर आ गया है। सील हमारा बाहर आ गया है और इसको साफ़ कर लिए हैं अच्छे तरह से। साफ़ हो गया है। और इसको पीछे से बेरिंग चेंज करने के लिए यहाँ से 4 बोल्ट को स्टड लगा है, इसको चारों को खोल लेंगे और इसका पीछे का कपलिंग बाहर आ जाएगा। दोस्तों ये कैपेसिटर
पीछे से कनेक्शन है तो ये हाउजिंग निकालेंगे कपलिंग। तो इसके लिए पहले कनेक्शन को, ये कैपेसिटर को निकाल लेना है बाहर, फिर यहाँ से ये हाउजिंग को, कपलिंग को बाहर निकालेंगे। दोस्तों हथौड़े की मदद से थोड़ा इसको बाहर निकालेंगे। दोस्तों इसको निकालने से पहले यहाँ पे मार्किंग कर लेना है ताकि पता चल जाए हमारे कौन सा बैक साइड का था और कौन सा फ्रंट साइड का था। इसलिए यहाँ पे मार्किंग कर लेना है। लगाते समय ध्यान देंगे, सेटिंग तुरंत हो जाएगा मार्किंग रहेगा तो। इसको अब निकालते हैं हाँ कपलिंग को। इस तरह से बाहर आ गया है, कनेक्शन है से निकाल लेंगे इस तरह से। अब यहाँ से लकड़ी के गुटके की मदद से यहाँ से मारेंगे, ये रूटर बाहर चला जाएगा पीछे बैक साइड में। एक लकड़ी के गुटके की मदद से रख के कुछ इस तरह से दोस्तों यहाँ से अंदर चला गया है। अब इसको बाहर कर लेंगे कुछ इस तरह से, रूटर बाहर आ जाएगा। देखिए पानी जाकर ये पूरा बेरिंग ख़राब हो गया है पानी जाने की वजह से। इसको बेरिंग को पहले चेंज कर लेंगे, बेरिंग चेंज कर लेंगे रूटर से। इसके बाद दिखाते हैं बेरिंग चेंज करके आपको। बेरिंग को कूलर की मदद से निकाल लेना है। बेरिंग निकाल चुके हैं, अब इसको थोड़ा साफ़ कर लेंगे जंग को। इसके बाद बेरिंग लगाएंगे। 6204 का बेरिंग है इसमें। कुछ इस तरह से ऊपर से टॉप लेना है, एक बूस की मदद से बेरिंग को फिट कर चुके हैं। और ये बेरिंग जो है पीछे वाला हमारा सही है, तो इसको नहीं चेंज करेंगे। आगे वाला बेरिंग ही ख़राब था हमारा। अभी इसको फिट करेंगे। बैक साइड से रूटर को यहाँ से लगा लेना है और बीच में एक रबड़ आता है और रबड़ को यहाँ से बीच में डाल लेंगे लगाते समय। कुछ इस तरह से बाहर आ गया और पीछे से अभी ये कवर को साफ़ करके पीछे से कवर लगाएंगे, बैक कवर। कुछ इस तरह से कनेक्शन को बाहर निकाल लेंगे हाउजिंग कवर से। बैठ गया है। अब इसमें चारों स्टड नट को टाइट कर लेना है, सभी को कर लेंगे। कैपेसिटर कनेक्शन कर लिए हैं। अब इसको क्लैंप में डालकर यहाँ पर टाइट कर देना है इस तरह से। दोस्तों अब इसमें सील को, मैकेनिकल सील है जो इसको अभी लगाएंगे। 16 mm का है सील। थोड़ा ऑयल इसमें सील के पास में डाल लेंगे ताकि स्मूथ चले, क्योंकि चेक करेंगे तो पानी नहीं भी डालेंगे तो ऑयल रहेगा तो हमारा सील ख़राब नहीं होगा। कुछ इस तरह से अभी इम्पलर को कसेंगे। अभी इम्पलर को कुछ इस तरह से टाइट करेंगे। यहाँ पे
पीछे पकड़ लेंगे ग्रिप से और आगे साइड से कुछ इस तरह से टाइट कर लेंगे। दोस्तों थोड़ा हिसाब से टाइट करना है, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि फाइबर का ये है, टूट जाएगा ज़्यादा टाइट करेंगे तो। ये टाइट हो चुका है हमारा। अभी यहाँ पे ग्रीस लगा लेंगे रबर पैकिंग पे और फिर पंप को टाइट करेंगे। इस तरह से पंप को यहाँ से सामने सामने रखना है इसको। इसके बाद में यहाँ से हल्का चोट मारेंगे, चारों साइड से बराबर बैठा लेंगे। अब इसको स्टड टाइट करेंगे, चारों स्टड सभी बोल्ट चारों पंप का टाइट कर लिए हैं। इसके बाद में फैन लगाएंगे इसमें, यहाँ पे फैन लगा लेंगे। फैन लगा के इसके बाद दिखाते हैं। फैन लगाते वक्त ध्यान देना है, यहाँ पे क्वार्टर पिन लगेगा, होल है। इस होल के सामने ये पंखी का होल रखेंगे और सेंटर में इसको लगाएंगे और फिर कुछ इस तरह से हल्का टोच मार के होल के सामने हमारा आ गया है। अब इसमें क्वार्टर पिन लगा लेंगे। यहाँ से मेन सप्लाई देकर देखेंगे मोटर को चालू करके। इसके बाद फैन कवर को कस लेंगे कुछ इस तरह से। तो मेन तार कटा हुआ है कुछ इस तरह से। मोटर हमारा सही चल रहा है अभी। मोटर ओके हो गया, अभी साउंड नहीं आ रहा है। इस कवर को बैठा लेना है कुछ इस तरह से, बैठा लेंगे कुछ इस तरह से। स्क्रू सभी इसमें टाइट कर लेंगे। जय हिंद दोस्तों, मोटर कंप्लीट हो गया है हमारा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट और शेयर करें। इस तरह का अगर वीडियो काम सीखना चाहते हैं दोस्तों तो हमारे वीडियो को देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।